गैस का फ्लेम ऑन करके सबसे पहले कढ़ाई को हमें गरम करना है। अब यहाँ पे 1 कटोरी पीनट्स को हल्का सा रोस्ट होने तक फ्राई करेंगे। पीनट्स फ्राई हो चुके हैं। अब गैस फ्लेम ऑफ करेंगे। या पीनट्स को पहले ठंडा कर लेंगे। ये ठंडे हो चुके हैं। अब इनके छिलकों को हमें निकालना है। अब धीरे धीरे इनके छिलकों को हम लोग हाथों की मदद से निकाल देंगे। सभी छिलके निकल चुके हैं। अब ग्राइंडर में हमें इनको डालना है। अब इसको बिल्कुल बारीक हमें पीसना है। अब 1 कटोरी गुड़ लेंगे। आप चाहे तो पिसा हुआ पाउडर भी यूज कर सकते हैं, जो जैगरी पाउडर मिलता है बाजार में। इस गुड़ को हम लोग ग्राइंडर में पीनट्स के साथ ही अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएं। देखिए दोनों अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब छोटा छोटा क्वांटिटी लेते हुए हल्के से प्रेस करते हुए राउंड सर्कल सा, एक गोल सा हम लोग इसका शेप देंगे। तो देखिए हमारे सॉफ्ट से बिल्कुल लड्डू बनके रेडी हैं। ऐसे ही हमें सारे ही तैयार कर लेने हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे सॉफ्ट से और बहुत ही जल्दी क्विक बनने वाले लड्डू बनके रेडी हैं। उम्मीद करूँगी आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो मेरी रेसिपी को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच।